यहाँ पर ब्रेकिंग न्यूज शामिल कर रहे हैं। तुर्की में 7.8 शिद्दत का शदीद तरीन ज़लज़ला आया है, जिसके बाद हलाकतों का खदशा जाहिर किया जा रहा है। अमरीकी जियोलॉजिकल सर्वे के मुताबिक ज़लज़ले की शिद्दत 7.8 रिकॉर्ड की गई है। तुर्क मीडिया का बताना है कि ज़लज़ले के शदीद तरीन झटके 1 मिनट तक महसूस किए गए। झटकों के बायस लोग सड़कों पर निकल आए। ज़लज़ले का मरकज तुर्किया से जनूब में गाजियान्टेप सूबे के इलाके नरदागी में था, जबकि ज़लज़ले की गहराई 17.9 किलोमीटर थी। ज़लज़ले के झटके कब्रस, यूनान, उर्दन और लबनान में भी महसूस किए गए हैं। यहाँ पर एक मरतबा फिर आपको बता रहे हैं, तुर्की में 7.8 शिद्दत का शदीद तरीन ज़लज़ला आया है, जिसके बाद हलाकतों का खदशा जाहिर किया जा रहा है।